आज हम भिंडी के बीज लगाएंगे। पॉट में मैंने मिट्टी ले ली है। इसमें 50% कंपोस्ट है और 50% जो है वो गार्डन की सॉइल है। और ये मेरे हाथ में भिंडी के बीज हैं। और 1-1 इंच के गड्ढे बना लेंगे उंगली की हेल्प से। और एक गड्ढे में एक बीज को हम डाल देंगे, ऊपर से ऐसे मिट्टी से कवर कर देंगे। हम पूरे बीज नहीं रखेंगे, पौधे नहीं रखेंगे। देखते हैं कि कितने बीज जो हैं वो अंकुरित होते हैं। इनमें से जो सबसे हेल्दी प्लांट होगा उसे हम रख लेंगे, बाकी पौधों को हम हटा देंगे।